अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं शाइस्ता बातें। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हम आपके लिए एक जबरदस्त और शानदार वीडियो लेकर आए हैं। आज की वीडियो में हम आपको प्रेगनेंसी में खांसी को ठीक करने का आसान घरेलू टोटका बताने वाले हैं। ये वीडियो बहुत खास है, इसे शुरू से आखिर तक पूरा देखिएगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सौंफ और अदरक का काढ़ा। अज्जा: 1 टेबलस्पून सौंफ, 1 टीस्पून अदरक का रस, 1 कप पानी और थोड़ा सा शहद हस्बे जायका। तरकीब: पानी को थोड़ा सा गर्म करें। जब पानी गर्म हो जाए तो उसमें सौंफ डालकर थोड़ी देर के लिए उबालें। सौंफ का काढ़ा जब अच्छी तरह से पक जाए तो इसे छान लें। अब काढ़े में अदरक का रस मिलाएं। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा शहद भी मिला सकते हैं। ये रेसिपी एक नेचुरल होम रेमेडी है और आप इसे रोजाना 1 या 2 बार पी सकती हैं। आप इस अमल को तब तक करें जब तक आपकी खांसी में आराम नहीं आता। लेकिन अगर खांसी में आराम ना आ रहा हो तो बेहतर होगा कि आप अपने डॉक्टर से राब्ता करें। व्यूअर्स, वीडियो देखने का शुक्रिया। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हम आपके लिए इसी तरह की अच्छी वीडियो बनाते रहते हैं, तो वीडियो को अभी लाइक करें, शेयर करें और शाइस्ता बातें यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन पर भी क्लिक करें ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। शुक्रिया।